उन्होंने टाइमिंग चेन का भी काम कराया और नीचे चैम्बर से भी काम कराया, लेकिन गाड़ी के अंदर एक ठक ठक करके आवाज़ आ रही है और नंबर इंजेक्टर की वायर खोलने से जो साउंड है वो कम हो रहा है। आपने बोला भी क्रैंक से रिलेटेड कुछ उन्होंने जुगाड़ जैसा किया था कुछ। जो दो ऐसी पत्ती जैसी डाल दी, उसका काम करके 2 दिन ठीक चली, उसके बाद दोबारा यही हुआ जाता। मतलब और जो थर्मोस्टेट स्विच होता है ये देखो जी, ये है भाई, ये भी टूटा पड़ा हुआ है। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं श्याम सिंह, मंडी हिमाचल से। आज हमारे पास गाड़ी आई है टाटा जेस्ट और मालिक जो है काफ़ी ज़्यादा परेशान है इस गाड़ी से। ऑलरेडी एक गाड़ी का काम करा चुके हैं। कुछ टाइम पहले इन्होंने टाइमिंग चेन का भी काम कराया और नीचे चैम्बर से भी काम कराया, लेकिन गाड़ी के अंदर एक ठक ठक करके आवाज़ आ रही है और खुद भी थोड़ा इस लाइन को जानते हैं, तब करके वो बता रहे हैं कि 4 नंबर इंजेक्टर की वायर खोलने से जो साउंड है वो कम हो रहा है। तो सबसे पहले बेटा गाड़ी को स्टार्ट कर अंदर जाके। गाड़ी को मैं आपको स्टार्ट करके बताता हूँ। गाड़ी चली है कोई किलोमीटर में, आपको देखते हुए बताता हूँ। सबसे पहले जो गाड़ी का साउंड किस तरीके से है वो समझ लेते हैं, और उसके बाद क्या घटना इनके साथ बीती है वो आपको बताते हैं जी। चल बेटा। तो ये है गाड़ी के अंदर आवाज़ बेटा, आ गया पास में। और यहाँ पे आप लीकेज देख सकते हैं। लीकेज दिखाओ बेटा, ये देखो लीकेज यहाँ पे है। ओके, और इधर दिखाओ बेटा, टाइमिंग में दिखाओ। ये देखो जी, टाइमिंग वाली साइड से भी काम हुआ है, पेस्टिंग यहाँ पे हुई है। इंजन बैग दिखाओ बेटा गाड़ी के अंदर। अभी गाड़ी ठंडी है, देखो बैक मार रही गाड़ी, दिख रहा है बेटा बैक इसके अंदर। और गाड़ी है ऑयल भी कम कर रही है इस प्रॉब्लम से कारण। आवाज़ देख के आप समझ गए होंगे गाड़ी के अंदर आवाज़ किस चीज़ की है। यह है गाड़ी के किलोमीटर, 154,320 किलोमीटर गाड़ी चली है। और गाड़ी की स्टार्टिंग चेक कर लेते हैं। गाड़ी की जो स्टार्टिंग है वो भी लेट है। ओके, तो ये सर है जिनकी गाड़ी है, हमारे पास आया है जोगिंदरनगर से। सर कितने किलोमीटर है जी? 70 किलोमीटर। 70 किलोमीटर दूर है। सुबह के चले हैं 7:30 बजे की, 7 बजे के चले हैं। वर्कशॉप पहुंचे हैं 10-11 बजे के आसपास। ओके सर, गाड़ी में क्या प्रॉब्लम पहले थी और क्या क्या काम आपने गाड़ी के अंदर कराया सर? सर पहले से इसमें जो बंदे ने बोला कि चेन सेट की आवाज़ है, 1.5 लाख के करीब चल चुकी है। ओके, और उसका चेन सेट चेंज किया तब भी यही आवाज़ आ रही है, टक टक की आवाज़ है। ओके, तो उसके बाद आपने मेरे को वीडियो भेजा, उसमें मैंने आवाज़ सुन के आपको बताया भी आवाज़ क्रैंक से है। जी जी। फिर आपने बोला भी क्रैंक से रिलेटेड कुछ उन्होंने जुगाड़ जैसा किया था कुछ। जो दो ऐसी पत्ती जैसी डाल दी, उसका काम करके 2 दिन ठीक चली, उसके बाद दोबारा यही आवाज़ है। मतलब जो आवाज़ थी वो बिगन के अंदर थी और बिगन के ऊपर 2 पत्तियाँ डाली, जिसको बोलते हैं अभी जो क्रैंक का जो डाया है उसको कम कर दिया, जिसकी वजह से आवाज़ कम होगी। लेकिन थोड़े दिन के बाद फिर से आवाज़ आ गई। ओके, तो ये प्रॉब्लम है। और गाड़ी का पिकअप सर कितना बढ़िया है? तो ठीक है, थोड़ा इनिशियल पिकअप 0 है और फाइनल पिकअप भी नहीं है। ठीक है, तो पिकअप की प्रॉब्लम ही गाड़ी के अंदर है। तो इसका मैंने चेक किया, जो काम है इसका गाड़ी का इंजन का काम होएगा, वो इंजन ओवरऑल होएगा। अब इसके अंदर क्या समस्या निकलती है वो आपको बताएंगे। सर टाइमिंग चेन कितना टाइम पहले डलाई आपने? अभी 4 दिन हुए डाले। 4 दिन पहले टाइमिंग चेन डलाई है। ठीक है, ठीक है सर। और भैया हमारे पास आए यूट्यूब देख के, तो जो भाई यूट्यूब देख के आते हैं प्लीज़ टाइम लेके आएँ, बस यही रिक्वेस्ट करता हूँ। और बाकी चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल नोटिफिकेशन को जरूर प्रेस करिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की अपडेशन आपको मिले। और बाकी गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। फिटिंग हमने खोलना शुरू कर दी है ऐसी। तो गाड़ी की फिटिंग तो खुल रही है, बाकी हमने गाड़ी को रखा हुआ स्टार्ट। इसके इंजेक्टर जो है अंदर सीज मार गए हुए हैं और गाड़ी आप अब देख लो, गाड़ी बिल्कुल गर्म होकर बैक मार रही है। ये देख लो जी। और इधर वाली साइड से भी लीकेज है इसके अंदर और इंजन देखो मिसिंग कर रहा है। ये देख लो जी, ये गेज है देखो कैसे इधर ही है। देखो यहाँ से कंफर्मेशन हो रही है भाई इंजन मिसिंग कर रहा है। बाकी पहले इसके इंजेक्टर खोलते हैं और इंजन के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम निकलती हैं, किस कारण ये फेल हुआ इंजन, वो भी देखते हैं। और कुछ भाई इसके अंदर जो गारमेंट पाइपें ऊपर लगी हैं, इधर से भी देखो, इसको भी देखना है भाई। अगली फिटिंग हमने खोल दी है गाड़ी की और इधर से देख सकते हैं आप, इधर
पूरा भाई जंग से भरा पड़ा हुआ है। और इस गाड़ी का जो इंजन डैमेज हुआ है इसी के कारण हुआ है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे इसमें एल्बो लगी है सामने। ओके, ताज़ा ताज़ा काम इसका हुआ है। इसका जो थर्मोस्टेट वाल्व था वो टूट गया था इंटरनली। उसके बाद गाड़ी ओवरहीट हुई है। ओवरहीट होने के बाद इसका जो चैम्बर फैम्बर है वो खोलना पड़ा, चेन चून डाली है। और 4 नंबर के अंदर बता रहे हैं वो पीस डाले हुए हैं। और जो थर्मोस्टेट स्विच होता है ये देखो जी, ये है भाई, ये भी टूटा पड़ा हुआ है। ये पूरा बाहर निकला हुआ है। बाकी इसके इंजेक्टर बहुत टाइट थे, ये हमने निकाले हैं पुल्लर से। ये देखो जी, एक इंजेक्टर इसका कम्प्लीटली सेफ निकल गया और बाकी हमारे को हैमरिंग पुल्लर से निकालने पड़े। बिल्कुल टाइट थे इंजेक्टर, जंग पकड़ा हुआ था। देखो नॉर्मल पुल्लर से ये निकले भाई। और इसके अंदर टर्बो के अंदर भी कोर डाली हुई थी, ये भी पूरी डैमेज हो चुकी है। ये देखो जी, ये लोकल कोर डली है इसके अंदर और टर्बो पूरा तेल उठा रहा है। ये देखो, ये कंडीशन है यहाँ से देख लो। और ये कुछ पाइपें इंटरकूलर की, इसके अंदर देखो पूरा तेल भरा हुआ है। आप देख लो जी, ये देखो इसकी कंडीशन यहाँ से और इसकी कंडीशन यहाँ से। ये पार्ट रिप्लेस होना चाहिए लेकिन ये पार्ट रिप्लेस नहीं हुआ है, रिपेयर किया हुआ है, जिसकी वजह से सारा इंजन डैमेज हो रखा है। और ये टर्बो चार्जर देखो, ये भी डैमेज है पूरा। और ये इस इंजन की कंडीशन है, बिल्कुल ताज़ा ताज़ा काम हुआ रहा। ये देखो, ये बॉन्ड पूरा ताज़ा ताज़ा दिखा हुआ है। ये देखो, और ये बैक वैक्यूम की पाइप देखो पूरी दबी है यहाँ से, इधर से देखो जी। गाड़ी जो बैक वैक्यूम बनाएगी वो कहाँ जाएगा भाई, यहीं पर लॉक हो जाएगा, जिसकी वजह से भाई इंजन डैमेज होता है। और देखो जी यहाँ पे नीचे वाली साइड को भी। चल भाई, चल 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 चल, चिपका रखी पैकिंग अभी। चलो चलो चलो। तो ये इसकी भाई टाइमिंग चेन है, इंजन भी पकड़ रखा भाई। ये देख लो जी, ये जनाब सेट नया डाला हुआ है पूरा कंप्लीट, गाइड गुड के साथ कंप्लीट है ना, पूरी किट डाली है भाई, है ना। तो ये इसके अंदर भाई सारा सामान नया डाला हुआ है, चेन चून का देख लो जी। ये देख लो जी, और टेंशनर भी इसका देखो हल्का सा खुला हुआ है। तो ये तो वही चल पड़ेगा जो है साथ में लगा हुआ। बाकी भाई पेस्टिंग दबा के है इसके अंदर। चलो चलो चको। ओ भाई साहब, दिखा दिखा शकल दिखा इसकी पहले तो, काला फिरा हुआ देखो। ये देखो जी, ओके हटा इसको भाई। यहाँ पे क्या कंडीशन है और रखी तो भाई, पट बेटा लोकल पट इसके दिखाओ बड़ा बड़ा दबा दो, कितने कटे हैं कितने कह रहे नहीं। क्या हुआ, रोटी नहीं खाई आज? है टाइट हो गए, जमे पड़े हैं। ये पलटा मार इसको, दिखा दे रहा कितने कटे हुए हैं। दिखाओ दिखाओ दिखाओ, दबा दबा दिखाओ। मुक गया? हाँ जी, होगी लंका ख़त्म। ये देख लो जी, इसमें भी गड्ढा पड़ा हुआ है। ठीक, चल भाई। ये देख लो भाई किसके कैप्सूल कितने जाम पड़े हुए हैं। बंदा तो कामयाब नहीं हो रहा। हो गया हो गया हो गया हो गया कामयाब। चल भाई चल, अगला चल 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 चल। ये देख लो जी, यहाँ से समझ रहे ना आप कितना जाम है। देखो ये देखो जी, ये सारी कंडीशन होती है जब तेल सड़ जाता है अंदर। चलो चलो करो उठा। ओ भाई साहब, 4 नंबर देखो जी, वाल भी भाई अंदर घुस रहा है। देखो ए देखो जी। और पिस्टन क्या हो रहा है इसके ऊपर, बज रहा है ऊपर है। जो भाई ठक ठक की आवाज़ आ रही थी, कहाँ से आ रही थी? यहाँ से। जो पिस्टन है इसके ऊपर पूरा स्ट्राइक कर रहा था। देखो ये देखो जी, पूरा कार्बन जमा हुआ है। यहाँ पे हीटर लॉक भी सीज मारा होगा इसका। ओके, और बाकी ये कंडीशन 3 नंबर की, ये है जी 2 नंबर की, और है ये 1 नंबर की। ओके, बाकी यहाँ से इंजन तो है भाई पहली बार खुल रहा है नीचे से। हटाओ भाई इसको। और ये कंडीशन है भाई पिस्टनों की। ये देख लो जी, करो भाई टॉपिंग सही इसकी। अभी हमने इसका 1 और 4 पिस्टन नंबर किया हुआ टॉप पे। तो यहाँ पे 1 नंबर की टॉपिंग देख लो और 4 नंबर की देख लो जी। ये पिस्टन डाउन है, उठा बेटा ऊपर को, लगा दो जरा और। ये देख लो जी,
चल कर नीचे। ये है भाई आवाज़, ये देखो जी, ये चल भाई चल, शाबाश। ये देखो जी, चल भाई, ये देखो जी, कर नीचे। ये भाई इसके अंदर आवाज़। खोलो बेटा, क्रैंक खोलो इसकी। ये देख लो जी, ये है भाई, कितना नंबर है? 1 नंबर। हाँ 1 नंबर जी। ये देखो जी, ये है कितना नंबर है? 2 नंबर। ये 2 नंबर। चल भाई 3 नंबर खोलो फटाफट, दबा दब। 4 नंबर दो चलेगा। चलो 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 चलो, दबा दब खोलो फटाफट। चल भाई 4 नंबर में दिखा भाई, 4 नंबर में है गड़बड़ कुछ। किस में कौन कौन सी पत्ती लगाई है? वो नहीं निकला। ये दिखा बेटा। तो ये है भाई 3 नंबर, दिखा बेटा। ये देखो जी हालत इसकी। 4 नंबर दिखा बेटा। ये देखो जी कितना लूज पड़ा हुआ है, लगा हुआ है उसमें। ये देखो जी, ये बैरिंग इसके अंदर कितना लूज पड़ा हुआ है, देखो। ओके, हाँ ये देखो कितना चपटा हो रखा है। क्रैंक की शक्ल भाई, क्रैंक की भी कटी है इसके नीचे से यहाँ पे। चलो उठाओ क्रैंक को बेटा, निकाल, सील निकाल इसकी। चलो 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 चलो, करो भाई साहब पे साफ सफाई। दिखाओ इसका अपर कैप का बैरिंग, 4 नंबर का मेनली भाई, जो मैं दिखाना चाहता हूँ। उठा इसको। क्रैंक के साथ है? क्रैंक के साथ नहीं है, ही नहीं है। ये देखो जी, कर मार, कपड़ा मार बेटा इसको। ये देख लो जी, अब दिखाओ भाई, दबा दो। ये प्रॉब्लम है गाड़ी के अंदर, जिसकी वजह से मेरे को इंजन खोलना पड़ा। और सर इसके अंदर जुगाड़ किया हुआ था, है ना? इसके अंदर ऊपर क्या वो रखा था, रोटी पेपर रखा होना, या कुछ और आइटम रखी थी? पत्ती रखी थी कोई? पत्ती रखी थी। अच्छा पत्ती रखी थी ताकि टाइट हो जाए। ये देख लो जी, इसकी वजह से भाई प्रॉब्लम आई इसके अंदर, इंजन के अंदर। ओके, अब ये प्रॉब्लम क्यों आई है इसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। अब डिस्कस कर लेते हैं मेनली ये प्रॉब्लम क्यों क्रिएट हुई है। अब ये गाड़ी भाई साहब बता रहे हैं कम चलती है। अब कम चलने का मतलब ये है भी गाड़ी का जो इंजन ऑयल है, जब गाड़ी कम चलती है तो हम ये सोच लेते हैं भी इंजन ऑयल भी गाड़ी का ठीक रहता है, भी गाड़ी चलती कम है। अब इसी कंडीशन में गाड़ी हुई ओवर हीट। अब जो तेल की विस्कोसिटी होती है, जो अंदर लेयर बनानी होती है, एक फिल्म बनानी होती है इन्होंने बैरिंग के बीच में, वो नहीं इजीली बन पाती जब हाई टेम्परेचर हो जाता है। तो उसकी वजह से जो है, जो तेल की क्वालिटी ख़त्म होगी, तो विस्कोसिटी जब नहीं बनेगी तो बैरिंग आवाज़ करना शुरू कर देता है। अब उसके बाद गाड़ी की सर्विस तो हुई, लेकिन जब एक बार उसको दाग लग गया, बैरिंग को दाग लग गया, क्रैंक को दाग लग गया, वो दाग कम थोड़ी होगा, वो दाग तो बढ़ेगा। जब दाग बढ़ेगा तो ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है। अब हमने सर के सामने सुबह के लगे हैं, हमने सारा इंजन बिखेर दिया, 3-4 बजे का टाइम हुआ। सर आपके सामने सारी गाड़ी खोली हमने, जो हमने बोला था वही निकला। सर वही निकला है। वही निकला ना, तकरीबन जितना हमने इनको बताया वही सारा कुछ सामान निकला। गाड़ी चलाई हमने, सस्पेंशन में कुछ आवाज़ है, क्लच का इशू बताया, क्लच का भी निकला, बाकी टर्बो चार्जर गाड़ी ख़त्म है। मतलब टोटल ओवरऑल नुकसान हुआ गाड़ी का, है ना सर? एक छोटी सी मिस्टेक की वजह से। हाँ, तो ये मेरे कहने का मैसेज है अभी, बस इसीलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। आपका ऐसा कभी नुकसान ना हो। कभी भी गाड़ी ओवर हीट होती है या कोई और कुछ और इशू होता है, पार्ट नहीं मिलता, पार्ट को मंगाइए, 2-4 दिन रुक जाइए, हफ्ता रुक जाइए, लेकिन ऐसे जुगाड़बाजी ना कराइए। जुगाड़बाजी कराते हैं तो इंजनों का नाश होता है, इंजन खुलते हैं भैया, लॉटरी लगती है। बस मेरे कहने का मैसेज यही था। बाकी कराते हैं इस इंजन को रेडी। असेंबलिंग कैसे होती है थोड़ा बहुत ओवरव्यू दे दूंगा। कंप्लीटली वीडियो मैंने बढ़िया बढ़िया करके डाले हैं चैनल के अंदर, वहाँ विजिट कर सकते हैं। बाकी इसको तैयार करते हैं, फिर देखते हैं गाड़ी कैसी बनती है। ये देख लो जी सामान गाड़ी का कैसे चमक मार रहा है। इस सामान को धोते धोते भाई 4 दिन लगे हैं। देख लो शक्ल सामान की। ये देख लो जी केमे टापा। गाड़ी भी दिखा दो बेटा। ओके, इधर भी दिखा दो। अब ये भाई ब्लॉक हाफ असेंबली हमने रेडी कर दी है इसकी। ओके, स्लीपे स्लापे बिल्कुल 0-0 दिखा दे बेटा, आगे दिखा दे। पिस्टन रखे हमने पुराने, पहले बता रहा हूँ मैं। स्लीपे को काम, हेड दिखा दे बेटा, इधर से दिखा बढ़िया करके यार, दिखेना चाहिए। हाँ ऐसे, ये देखो जी नीचे करके वाल वूल लगे नवे सारे। रख रहे इसका गैस किट। भैया तो बोल रहे थे हमारे को भी इंजन लेके आना, कोई कबाड़ी से इंजन उठा लो, ऐसा कर लेते हैं वैसा कर लेते हैं।
क्योंकि गाड़ी का जो खर्चा था सारा कुछ तो गाड़ी का ख़त्म था। क्या करते, लाख रुपए से ऊपर बन रहा था भैया खर्चा। तो पहले तो यही विचार था इंजन लेके आया जाए। मैंने पता भी किया इंजन का, जेस्ट का इंजन मिला नहीं, भैया को भी नहीं मिला, एक जगह मिला वो भी ऐसा निकला। फिर आर के मैंने ये बोलता भी कि आपसे कम खर्चे में काम करेंगे, जितना सामान आपका पुराना यूज़ होएगा, टाइमिंग चेन ऐसे ऐसी कई आइटम होती है जो आपने डला बैठे हैं, कोई चलने वाली होगी, उस तरीके से काम करेंगे। उस तरीके से इंजन को तैयार कर रहे हैं, ताकि पॉकेट भी देखनी पड़ती है, कई बार कम से कम खर्चे में तैयार करना पड़ता है। ओके, बाकी कर रहे हैं इसको दबा दब तैयार कर रहे हैं। इसके ऊपर वायरिंग गैस के ऊपर, गैस गिर के ऊपर, ये देख लो जी, बिल्कुल नए की तरह फिर से तैयार करेंगे इंजन को। अब पहले जो गलत काम हो बैठा था क्या करें, अब गाड़ी ख़त्म कर दी है। ये रख रहे हैं भाई इसका हेड। अबे कहाँ है तेरे सुराख, ए जी मोटा मोटा मैंने बता दिया आपको। इंजन हम इस तरीके से तैयार कर रहे हैं। बाकी डिटेल में वीडियो भाई हर गाड़ी का बना रखा है, तकरीबन ब्रेजा का वीडियो बना रखा है बिल्कुल डिटेल में, उसको जाके देख सकते हैं। जेस्ट के अंदर जितने भी है भाई, ये फिएट के इंजन है, मल्टी जेट, क्वार्टर जेट, स्मार्ट टेक, सब सेम है। ओके भाई, ये लग रहे भाई इसके अंदर रॉकर, शक्ल दिखा दे भाई रॉकर की। ये देखो जी, बिल्कुल ओके रिपोर्ट। ये वैसे का हम भाई पुराने लेके आए हैं रॉकर। ये सारे रॉकर भाई पुराने लाए, ब्रांड न्यू रॉकर कोई नहीं इनमें, लेकिन भाई बिल्कुल एक एक पीस भाई छांटी करके आया हुआ। पकड़े जरा और दिखा दे पटके यार। ये देखो जी, कोई रॉकर भाई कटा तो नहीं है। ये देखो जी, काम भाई 0-0 बिल्कुल। ये देख लो, कोई सा भी पटके दिखा दे भाई दबा दबा करके, बिल्कुल ओके रिपोर्ट काम जिसको बोलते हैं। चल भैया रखो। ये लग गया भाई इसका केम का टापा। ये देखो जी, ये बैठ के अपनी डावलों में चल बेटा। बाकी हम यहाँ से टाइमिंग किट इसकी भाई ने नहीं लगाई थी, ये भी हम वही लगाएंगे। ये देखो कितना भाई गियर चमक रहा है, ये देखो जी। ओके, ये पड़ा भाई इसका टाइमिंग का सामान। ये देखो जी, गाइड है गुड है भाई, धो के रखी है मैंने, बिल्कुल नवी पड़ी गाइड है। ये इसकी टाइमिंग चेन, तो भाई जहाँ बचता है भाई बचावेंगे बंदे का। ये देखो जी, कम पैसे में कर रहे हैं इंजन को तैयार। कितना पैसा लगा वो भी बता देंगे आपको। ये लगा दी भाई टाइमिंग चेन, देखो जी, बिल्कुल ब्रांड न्यू सेट डाला था भाई ने। ये देखो, ये देखो जी, ये खोल दिया मैंने इसका रजिस्टर, इतना का रजिस्टर दिखा रहा बाहर इसका। बाकी ओके रिपोर्ट है, पैकिंग हमने नहीं लगा दिया। रख बेटा, चल भाई चल। ओके जी, यहाँ से हो गया काम बिल्कुल 0-0। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने इंजन कम्प्लीटली फिट कर दिया है, क्योंकि ऑलरेडी मैं गाड़ियों के वीडियो बना चुका हूँ, तो हमने डायरेक्टली कंप्लीट कर दिया इंजन इसका। और यहाँ पे हमारे को एक प्रॉब्लम आई है जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। सबसे पहले हम इंजन का जो साउंड है आपको वो सुनाते हैं। हाँ जी, स्टार्ट करिए, क्लच दबा के गाड़ी होगी स्टार्ट। इंजन का साउंड चेक करो, बिल्कुल ओके रिपोर्ट है। अभी हाल ही मतलब आधा घंटा हुआ गाड़ी को स्टार्ट किए हुए को। अभी गाड़ी का कोई फ़ैन फोन नहीं चला है। मेनली जो गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम आई थी ओवर हीटिंग की, और उसके कारण ये इंजन फेल हुआ था, वो मैं आपको बताता हूँ। अभी देख लो यहाँ पे जो पानी है हमने टॉपअप किया है। हालांकि इस डब्बे को हमने अच्छी तरह साफ़ किया अंदर से, बिल्कुल बढ़िया करके। जंग फंग इसके अंदर लगा था। अब थोड़ा सा वेट करते हैं, थोड़ा सा वेट करने के बाद ये डब्बा पानी जो है पूरा बाहर मार देता है। मैंने इसकी एल्बो नहीं डाल दी है, चेंज कर दी एल्बो। ओके, एल्बो चेंज करने के बाद ये दिक्कत आई है, देखो ये लगा बाहर मारने। देखो अब नीचे मैंने रखा तसला भाई इसके अंदर, और देखो ये लग गया पानी गिरने। अब जब आधा घंटा मेरे को गाड़ी स्टार्ट करे को हुआ था, तब इसके अंदर डब्बा बाहर मारता रहा, डब्बा हो गया खाली। कारण क्या है, अब यहाँ से बाहर मारने का कारण ये है भाई समस्या, ये मेरे को प्रॉब्लम आई है। अभी देखते रहो थोड़ी देर, आप देख लो जी, दवा लग गया पानी गिरने बाहर। अब यहाँ से मेरे को एक चीज़ समझ आ रही है, या तो गाड़ी का वाटर पंप काम नहीं कर रहा। अब इंजन बांधा तो वाटर पंप तो भाई ओके रिपोर्ट था, वो तो हमने देख के बांधा। अब दूसरी बात आ गई, थर्मोस्टेट वाल काम नहीं कर रहा।
अब इतनी कंडीशन में थर्मोस्टेट वाल्व काम नहीं करता क्योंकि गाड़ी का इंजन अभी इतना गर्म नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी पानी बाहर आ रहा है। ये देखो जी, जब मैंने इसका पानी का रिटर्न चेक किया तो यहाँ पे देख लो जी, एकदम फटाका मारा इसने। अब लगा पानी आने और यहाँ से पानी उतर गया नीचे। अब यहाँ पे आ रहा देखो गर्म पानी, बढ़िया। गाड़ी मतलब गर्म हो रही है, लेकिन जब मैं इस पाइप को यहाँ पे लगा रहा हूँ तब आपने देखना जी, ये पानी फिर से बाहर आना शुरू हो जाता है। थोड़ा सा पानी डाल बेटा। अब कई बार हम समझ सकते हैं भाई गाड़ी का रेडिएटर चौका है, लेकिन रेडिएटर भी हमने साफ़ किया हो बढ़िया करके। बस ये हमने इतना का पानी रखा, देखो लग गया जी बाहर आने, देखो। ये लग गया बाहर आने। कोई बंदा पाइप नहीं, दोबारा देख लो जी, टेक्नीशियन यहाँ पे खड़ा हुआ है, ये लग गया पानी बाहर आने। और देखो चल पड़ा बाहर को। नीचे दिखाता हूँ आपको, ये देखो जी, वो लगा गिरने, ये देखो जी। अब मैं इस पाइप को हटा दूंगा यहाँ से पीछे को, ये उतर गया पानी नीचे को, देखो। अब यहाँ से आया गर्म पानी। हालांकि हमने बोतल साफ़ की, यहाँ पे भाई इसकी बोतल है बंद यहाँ पे, जिसके कारण इसका जो रिटर्न है गर्म पानी जो है सर्कुलेट नहीं हो पा रहा। और जिस बंदे ने पहले काम किया उसने इसका वाल वूल निकाल दिया था, तभी गाड़ी चल रही थी, क्योंकि बाईपास पानी हो रहा था। लेकिन हम वाल के हिसाब से चले हैं तो भाई गाड़ी गर्म हो जाएगी। ये प्रॉब्लम है भाई गाड़ी के अंदर। अब देखो हवा निकल रही है, रुक रुक के पानी आ रहा है। इस तरीके की प्रॉब्लम भाई आ जाती है। बेटा गाड़ी बंद कर दे। ये देखो जी, ये निकल रही भाई अब हवा। ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। ऐसा भी भैया हो जाता है, देख लो। और आज है भाई डे नेक्स्ट, और डब्बा डुब्बा मैंने साफ़ कर दिया बढ़िया करके, बात बना दी भाई। इसी डब्बे से डब्बा चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। और गाड़ी देख लो भाई कंप्लीट हो चुकी है। ये देख लो जी, गाड़ी के अंदर सफाई चमक, ये देख लो जी, A to Z भाई देखो। अब भाई गाड़ी देखने को रूह करती है। जब गाड़ी इस तरीके से देखी जाए भाई तो गाड़ी चलाने का भी दिल करता है। ये देखो जी, बिल्कुल 0-0। ये देखो जी। अब करते हैं गाड़ी को स्टार्ट। फर्स्ट स्टार्टिंग गाड़ी की चेक करते हैं। बिल्कुल कोल्ड है गाड़ी। ये देखो जी, सिलेंसर में रख दिया हाथ मैंने। गाड़ी की सेटिंग, साउंड गाड़ी का कैसा बना। चल बेटा कर स्टार्ट। ये है भाई गाड़ी की स्टार्टिंग सुबह की, देखो गाड़ी के इंजन का साउंड। ओके हाँ भाई, मीटर पे कोई लाइट भाई, कोई लाइट ना, देखो एक चाबी की लाइट आ रही है। गाड़ी के अंदर एसी गैस नहीं है तब करके भाई साउंड का आ गया मजा, जिसको बोलते हैं। मत बेटा मत रेस मत मारो अभी। और पीछे वाली साइड से गाड़ी ने कोई स्मोक नहीं किया, देखो स्मोक करती है भाई गाड़ी, यहाँ तक तो स्मोक आता सामने तक, वो भी ना है। अब मैं गाड़ी का करता हूँ बोनेट बंद। बेटा पीछे चल जा तू थोड़ा सा। ये बोनेट फिलहाल के लिए मैंने बंद कर दिया, कच्चा था। और पीछे चल जा, और पीछे हो जा। देखो जी गाड़ी का साउंड। गाड़ी से मैं हार्डली कम से कम 10 फुट दूर खड़ा हूँ और गाड़ी के इंजन का साउंड देख लो। ओके रिपोर्ट जिसको बोलते हैं। गाड़ी को थोड़ा गर्म करते हैं, गर्म करने के बाद गाड़ी को रेस लगाते हैं। और गाड़ी का जो क्रैंक का साउंड है वो तो नहीं है, वो दिखाते हैं आपको। फिर लेते हैं एक बढ़िया वाली गाड़ी की टेस्ट ड्राइव। और कस्टमर क्या बोलता है उसकी जवानी सुनेंगे भाई, काम करा के मज़ा आया कि नहीं आया वो देखेंगे। तो भाई गाड़ी गर्म हो चुकी है। ला बेटा हल्की सी रेस लगा पहले, और दे दो थोड़ी सी, बस रुजा। अब नीचे जाएगा माइक। ये बाइक भाई नीचे वाली साइड रख दिया। चल
और दे, और दे, और दे। भाई गाड़ी के अंदर कोई साउंड ना, बस बेटा बस। तो भाई गाड़ी की ले रहे हैं हम राइड। गाड़ी होगी बढ़िया, लेकिन ये बात बोल रहा हूँ मैं, ये बात सुने कस्टमर के मुंह से, क्योंकि उनको तसल्ली नहीं थी। यूट्यूब वीडियो देख के तो भाई हर बंदा पहुंच जाता है, लेकिन काम के बाद, काम कराने के बाद तसल्ली होती है कि नहीं होती है, वो बताएगा कस्टमर। क्योंकि ये रीज़न मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि भाई ने काफ़ी जगह में काम करा लिया, हर एक तरीके से काम करा लिया। मैंने ऐसा भी करा लिया, मैंने ये भी करा लिया, पर गाड़ी की आवाज़ बंद नहीं हुई। काम गाड़ी के ऊपर कुछ और था, कर रहे कुछ और थे, गलत काम गाड़ी का हो रहा था। अब गाड़ी होगी बिल्कुल सेट अपनी तरफ से। मैं तो देखो खींच रहा हूँ गाड़ी को, ये देख लो जी, ये मैंने गाड़ी खींची 5वें गियर के अंदर। ये देखो जी, जीप वाला चल रहा है भाई 70 की स्पीड में, आपा निकल गए इससे आगे। देखो ओके। तो ये जो रिव्यू है मैं कस्टमर से लूँगा, बाकी अपनी तरफ से जो टेस्टिंग मैं करता हूँ प्लेन में, चढ़ाई में, उतराई में, वो मैं कर लूँगा। बाकी एक ही चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ, गलतियाँ दोनों साइड से होती है, मैकेनिक से और मालिक की तरफ से। इस गाड़ी के अंदर ज़्यादातर गलती मैं कह रहा हूँ भी 70% गलती मैकेनिक वाली साइड से है, और बाकी जो गलती है मालिक की वाली तरफ से। मालिक ने गाड़ी का तेल नहीं बदलाया, जिसकी वजह से गाड़ी के अंदर काफ़ी ज़्यादा स्लज था। जब हमने धोया इंजन, भाई इतने बुरे हाल थे इंजन के। ओके, ये बात होगी साइड। लेकिन एक फ़ॉल्ट को डायग्नोस करना मैकेनिक का काम है, अपडेट करना कई बार बंदों को नहीं पता होता, वो मैकेनिक का काम है। बाकी काम किस तरीके से करना उनकी मर्ज़ी है, या तो लपेट वाला काम करना कि आपने बढ़िया काम करके देना। बढ़िया काम करेंगे अपना नाम बनेगा, घटिया काम करेंगे भाई बंदा बोलेगा मैंने ऐसा कराया, मैंने ऐसा कराया। ज़्यादातर ऐसे केस जो होते हैं हाईवे में किनारे जो बंदे बैठे होते हैं भाई, चलता काम कर देते हैं। कभी मैंने ये करा दिया, उसके अंदर कर दिया, पॉलिश कर दिया, पीस नया डाल दिया, वो काम नहीं चलता। जो चीज़ एक फिक्स डायमेंशन कंपनी वालों ने बना रखी है, क्लियरेंस बना रखी है, वो इंजन को चाहिए। आज नहीं तो कल भाई 6 महीने बाद, महीने बाद पटाखा होना ही है, तो वो होना ही है, वो हो के रहेगा। आवाज़ आ गई है इंजन में तो बढ़ेगी, कम नहीं होगी। अगर आपको कोई बोले ना भाई इंजन के अंदर आवाज़ है, चल के ठीक हो जाएगी, तो भाई वो आपका बंदा बेवकूफ़ बना रहा है। ये है भाई बात। तो ठीक है, लेते हैं गाड़ी की राइड बड़ी आड़ी लंबी जैसी, और बाकी सुबह गाड़ी को वॉश करा के डिलीवरी करेंगे, फिर भाई के मुंह सुनेंगे भाई क्या बोलता है। चलो भाई। और एक और चीज़ मैं आपको बताना भूल गया, भाई तो बोल रहा था भाई इस गाड़ी को मैं इतना खर्चा नहीं करना चाहता, जैसे तैसे गाड़ी को निबेड़ दो बस, मैंने गाड़ी एक्सचेंज कर देनी, सेल कर देनी। अपनी तरफ से हमने काम किया बढ़िया, और कम रेट के अंदर इसलिए हमने काम किया। कुछ सामान हमने डिस्पोजल का लगाया, मतलब पुराना सामान यूज़ किया हमने, क्योंकि टाइमिंग वगैरह तो गाड़ी का नया था। कुछ सामान बाहर का फिटिंग का पुराना हमने यूज़ किया, जो कि ओके रिपोर्ट था। और गाड़ी हमने कितने में तैयार की ये भी भाई के मुँह सुनेंगे, और गाड़ी उनको चलाएंगे, और उसके बाद भाई से पूछेंगे भी गाड़ी अब वो बेचेंगे कि नहीं बेचेंगे, गाड़ी को रखेंगे कि नहीं रखेंगे। गाड़ी की टेस्ट ड्राइव होने के बाद ये चीज़ हम कैमरे में करेंगे रिकॉर्ड भाई। बाकी गाड़ी का पिकअप देखो जी, देखो भाई ट्रक वाला क्या उड़ा हुआ रात को। अपनी स्पीड है 80 की, बेटा कैमरे में दिख रही स्पीड। हाँ, ये दिया मैंने इसको, मैंने हॉर्न। टाइम है रात का भाई, और है ठंड का रहा है। देखो भाई, देखो दिख रही है भाई, और देखो भाई 100 से ऊपर जाने को बोल रही भाई गाड़ी। ये देखो जी, गाड़ी होगी भाई गोली। इनिशियल पिकअप गाड़ी का, फाइनल पिकअप ओके रिपोर्ट जिसको बोलते हैं। तो अभी हम राइड दे रहे हैं सर को। एक्चुअली सर आने में लेट हो गए, कुछ ट्रैफिक के कारण आजकल काम लगा रोडों का। तो भैया सुबह से चले थे, फ़िलहाल पहुंच चुके हैं, गाड़ी को ड्राइव कर रहे हैं। देख लो जी। सर जी कितने बजे चले थे घर से? तो मैं 3 बजे चला था। लेट हो गया है, लेट हो गया। चलो बाकी गाड़ी अभी टेस्टिंग कर रहे हैं, उसके बाद भैया देंगे रिव्यू। सर चलाने में कैसी हुई गाड़ी? चलाने
में तो बढ़िया है। बढ़िया आ गई पिकअप? पिकअप ठीक ही है। ठीक ही है। अभी ठीक ही है कि ठीक है? ठीक है। ठीक है। चलो लेते हैं गाड़ी की लंबी से एक राइड, फिर चेक कराते हैं गाड़ी का पिकअप। ये वही रोड है जिसमें हम आपको वीडियो बना के दिखाते हैं, खींचते हैं भाई, मज़ा आ रहा है। तीसरा, चौथा, दूसरा, ये है भाई। तो अभी हम आया गाड़ी की टेस्ट ड्राइव लेके। सर को हमने टेस्ट ड्राइव दी, लंबी सी टेस्ट ड्राइव हमारी, इंजन कंपार्टमेंट नीचे से हमने सारी गाड़ी चेक कराई भी गाड़ी कैसी बनी है। ये अब सर बताएंगे। सर जी प्लीज़। बढ़िया सर, ओके, बढ़िया काम हुआ। बढ़िया काम हुआ, तसल्ली सर काम से? तसल्ली। और कुछ कहना चाहोगे सर? बस हम भी यही रहते हैं भाई, जो बंदा आए ठीक ढंग से काम करवाए, बढ़िया काम करते हैं। ओके। कोई कंप्लेंट नहीं है गाड़ी में। पिकअप सर? पिकअप बढ़िया है। साउंड? साउंड बिल्कुल ओके है। खड़खड़? खड़खड़ की आवाज़। सस्पेंशन? सस्पेंशन काम बढ़िया हुआ है। ओके। तो ये है भाई जो हमने काम किया, इनके मुँह सुना। सर अब गाड़ी बेचनी है आपने? अभी तो इरादा नहीं है कुछ भी। ज़्यादा नहीं है उम्मीद भी गाड़ी बेचनी है? अब नहीं बेचूंगा, चलाऊंगा। ठीक है, ये है भाई बात। बाकी सर कितने में काम हुआ जरा व्यूअर्स को बता दीजिए। वो तो अपने हिसाब से होगा। आप ही बता दीजिए सर। मैंने बोला था, मैं कहता चलो बता देंगे हम। चलो मेरा काम तो हो गया 50-60 हज़ार में। ठीक है, इतने में इनका काम करके दिया। ओके, पर ऐसा नहीं हर गाड़ी का ऐसे काम हो जाए। ये तो किस्मत की बात है, इनकी किस्मत अच्छी थी जो हमारे को सामान जो कुछ डिस्पोजल का अच्छी कंडीशन में मिल गया। ठीक है, बाकी गाड़ी होगी ओल्डन। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नई प्रॉब्लम के साथ। तब तक लेते हैं श्याम सिंह कार टेक्नोलॉजी। जय हिंद, जय भारत। इस लाइक के बटन को जरूर प्रेस करें भैया।